यो व्हाट्सअप गाइस, कैसे आप सब लोग। वेलकम बैक टू अनदर गेम वीडियो। आज हम दोबारा से खेलने जा रहे हैं माइनक्राफ्ट। तो गाइस आपने 3 दिन पहले वाली वीडियो में तो देखा ही होगा कि मैंने ऊपर का बनाया था और यहाँ पे अभी मैंने फार्म लैंड बनाया। इसको मैं अभी शुगर बोन मील दे रहा हूँ। लगा ही नहीं वहाँ पे तो सीड। अच्छे से सबको केयर करनी पड़ेगी गाइस। बिना केयर के यहाँ पे कोई भी नहीं बड़ा होता। ये देखो गाइस, चलो गाइस यहाँ पे भी लगा दिया। गाइस यहाँ पे भी सीड्स लगा देने। टाप के चले जाएंगे टैप और लगाने का मतलब। गाइस ये देखो, अपना अपने पास तो खाना ही खाना है। भर भर के खाना बन गया गाइस। अब मेरे को खाने की जरूरत नहीं। अब अपन जाएंगे ऊपर, क्योंकि गाइस अपना बंक। एक सेकेंड, मेरा अभी एक और काम है गाइस। ये है गाइस अपना मॉब्स रूम। ये यहाँ पे अपना बैठा है क्रीपर, और इधर है अपना ये ज़ॉम्बी। ये रहा गाइस अपना विदर स्केलेटन। यहाँ पे भी स्केलेटन बैठा ही है। ये यहाँ पे पिगलिंग। और ये गाइस मैंने ऑब्सीडियन इसलिए लगाया था क्योंकि यहाँ पे मैं विदर को स्पॉन कर लेने वाला हूँ। इसका प्रूफ ये गई, यहाँ पे विदर लिखा है क्योंकि विदर को बुलाऊंगा गाइस, यहाँ पे स्पॉन करना है उसे। बस उसके लिए गाइस कमरा थोड़ा और बड़ा होना चाहिए। हाँ, बस इतना तो बड़ा होना ही चाहिए। अब उसको पूरा पैक करके गाइस करेंगे, क्योंकि गाइस वो उठते फूटते हैं। सबसे पहले अपनी एनर्जी बड़ी कर ज्यादा करते हैं, फिर एकदम से फूटता है गाइस वो। फिर उसका डर लगता है कि गाइस अपने सारे के सारे मॉब्स नहीं मर जाए। सारे मर गए तो फिर बहुत बड़ी गड़बड़ हो सकती है गाइस, और जो कि मैं बिल्कुल भी नहीं चाहता। चलो, अरे ऊपर के कुछ ऑब्सीडियंस तोड़ने पड़ेंगे। यार ये ऑब्सीडियन की जगह क्या क्या लग जाता है। यहाँ पे गए, इसके सर के ऊपर से भी ले जाना, क्योंकि गए इसका भरोसा नहीं रहता गाइस। क्योंकि मैंने इसको एक बार स्पॉन किया तो वो पूरा भी अंदर चला गया गाइस। आपको दिखाता हूँ। ये गाइस पूरा दिख रहा है ना, ये विदर भाई साहब भी तोड़ के गए थे। वो देखो गाइस पूरा नीचे तक तोड़ के चला गया वो। और गाइस मेरे को मालूम ही नहीं पड़ा ये कब तोड़ के गया, क्योंकि गाइस मैंने उसको स्पॉन भी किया तो ऊपर से। सोल सॉइल यहाँ पे लगा दो, इसका अच्छा लुक और आएगा। यहाँ पे ग्लासेस। हाँ तो गाइस यहाँ पे अभी इस विदर के सर लगाना है। अरे यार, पहले तो यहाँ पे एक टॉर्च लगाओ, कुछ दिख तो रहा है नहीं। हाँ तो गाइस यहाँ पे विदर का सर लगाते हैं। गाइस डर बहुत ज्यादा लग रहा है, क्योंकि गाइस ये विदर को स्पॉन कर रहा हूँ, और विदर को स्पॉन करना इस टाइम पे मेरा सबसे मुश्किल काम होने वाला है।
क्योंकि गाइस एक बार विदर स्पॉन हो जाता है ना, उसको भाई साहब जी को संभालना बहुत ज्यादा मुश्किल होता है। वो अभी हील फुल करेगा, ठीक है गाइस, तब तक उसको बंद करना। नहीं नहीं नहीं, शिट शिट, भागो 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 भागो, भाग, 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 भाग। बस गई, यही काम करना था अब अपना। गाइस ये यहाँ पे विदर तो आ गया अपना। पागल है तू, यहाँ पे पागल है क्या? तू यहाँ पे क्यों है यार? गाइस पूरा इस स्केलेटन ने खराब कर दिया यार गाइस, पूरा प्लान। यहाँ पे स्टोन लगा दे तो स्टोन। गाइस यार पूरा लुक खराब कर दिया इस भाई साहब जी ने। यहाँ पे सर्च करता हूँ ब्लॉक। बैम्बू। गाइस यहाँ पे तो ये दिखाई नहीं रहा, बाकी सब जगह तो देखो तो दिखा देगा। ये तो ब्रिक्स है गए स्टोन के, जो कि मेरे को बिल्कुल नहीं पसंद है। कोई दिक्कत नहीं गई, इससे लुक और भी अच्छी आ सकती। नहीं ये अच्छा नहीं लग रहा। यार एक तो ये विदर परेशान करके भाग गए भाई साहब। विदर के बिना अभी दिक्कत करनी थी, ये आदत है गई, कुछ ना कुछ तो कांड करके ही जाएगा वो। वो देखो गई इतनी सारी एक्सपी छोड़ के विदर को मार दिया। वो देखो भाई, वो देखो, वो बैठा पागल नाच कर। पागल है क्या इसने? दो, अच्छा दो दो विदर, ये मेरा नीचे खड़ा गया वाला। लो गाइस, ओ नो, यहाँ पे एक्सरे ग्लिच ना हो जाए। ये देखो गाइस वो कितना डिग करते करते भाग गया। ये देखो गाइस ये रहा मेरा पुराना वाला विदर। मत मत फोड़ेगा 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 फोड़ेगा। गाइस ये तो फिर बवाल मचा दिया इन्होंने। अब गाइस ये विदर भाई साहब जी को तो अंडरग्राउंड, एकदम अंडरग्राउंड रखना पड़ेगा, क्योंकि गाइस भाई साहब जी ने बवाल मचा दिया। ये लग भी नहीं रहा गाइस ये मेरा कासल है। वो स्केली भाई साहब मेरे को देख रहे हैं, वो भी कह रहे हैं कि भाई यार कैसा म्यूजियम बनाया। छी यार गाइस पूरा प्लान तो फ्लॉप हो गया, पर कोई दिक्कत नहीं गाइस, नीचे स्पॉन करते एकदम अंडरग्राउंड ले जाएंगे। इसके बेचारे के बोर्ड को भी तोड़ के जाना पड़ेगा। गाइस तो यहाँ पे तो प्लान फ्लॉप कर दिया इसने विदर ने, तो अब और भी नीचे जाना पड़ेगा। तो वापस से भी विदर के लिए ले जाना पड़ेगा, और मैं विदर का काम करके गाइस आपसे मिलता हूँ। तो गाइस यहाँ पे तो अपना काम हो गया है,
बहुत सारा। चलो गाइस अब अभी आपको जाके दिखाता हूँ मैं काम। तो गाइस यहाँ पे जाके दिखाता हूँ। चलो सबसे पहले यहाँ पे आएगा हमारा ये बेस आएगा। यहाँ पे आएगा अपना फार्म जहाँ पे बहुत सारा खाना आएगा। यहाँ पे आएगा अपना वो अपने गन्ने मॉब्स रूम। और ये देखो गाइस यहाँ पे पिग है, अपने पास कैट है, यहाँ पे गोट है और यहाँ पे शीप है गाइस। और यहाँ पे छोटे छोटे प्यारे प्यारे पिग्स हैं। और यहाँ पे गाइस ये गोट है इतनी इतनी सी, देख देख रहे हो इतने मोटे मोटे सींग लेके आई है। हाँ तो गाइस आज की वीडियो यहीं खत्म होती है। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना। तब तक के लिए गुड बाय।